अस्सलामुअलैकुम गाइस, वेलकम है दोबारा सामने नवे विलाग है। मर गए एक बार वास्ते बैड न्यूज़ है। आज तो बाद सारा विलाग कहना सी क्योंकि तुझे सब सपोर्ट कहने करना पाए तो बाद सारा विलाग कहना सी जे इन विलाग सटन के बाद मैं व्यूज़ वगैरह आपसे देख सकते थी भी कैसे सपोर्ट वाली पीछे बिया विलाग आ सी, लेकिन इन विलाग आज मैं मोटरसाइकिल की नवा जीरो था ना, लेकिन मोटरसाइकिल नवा है वो तो डीलर है। तुसा वाला दसो जो तुसा गिरना हो यो मोटरसाइकिल मगर सारे मैं तो मोटरसाइकिल चेक करो तुसा, आखिरी मोटरसाइकिल है आखिरी। एक तो वो वाला जरा तो दसिया पिछले विला के चेक गया ते बिया एक दसे ये चलिया गड़ा वैदा 1875 किलोमीटर 18,075 किलोमीटर दाए बड़ा मोटरसाइकिल है। टायर हर शय न्यू खड़ी है, हर शय वन टू ऑल चिट्टे इशारे में चिट्टा होते वो लगा हुआ है। ये तो वाट भी मैंने ना सीट दे उत्ते कवर चढ़िया हुआ है। चेक करो मोटरसाइकिल ना, मोटरसाइकिल आखिरी है बाकी छोड़ो मोटरसाइकिल तो चेक करो। माशाल्लाह लिखा होते इन टॉप स्पीड इंशाल्लाह सामने बना के टॉप स्पीड भी देख सकते कि भाई इन टॉप स्पीड कितनी है। देखो यार ये बटवान है पुराना थी तो मोटरसाइकिल देख गिर हूँ इंदे बाद तो साढ़े सामने कि भाई कि मोटरसाइकिल वैसे सारे हिसाब नाल मत तुम समझो अपना तो तारीफ करें पर लेकिन सारे हिसाब नाल मोटरसाइकिल बड़ा ओपी है। VIP मोटरसाइकिल खड़ा चेक करो बड़ा VIP मोटरसाइकिल है बड़ा खिलने सारे सब गए अपना ले लो मसला ही कहने हालांकि सब एक डी नहीं पहले सारा विला गया जहाँ गिनना इनकी प्राइस में जो इनकी प्राइस 1,40,000 रुपया है। बाकी आप कार खींचो जितना चाहे कार खींचो आप तो जी में करे तो बजा आप कर सूँ पाए 1,40,000 आधा घंटा आप कार खींच मसला कहें बकायदा मार का मान मोटरसाइकिल निकाल लेते बकायदा तुसा मोटरसाइकिल दे रसो मोटरसाइकिल कि मैं ते ये मोटरसाइकिल का हूँ ठीक है। उसके बाद ये साढ़े वाला है ये चलिया खड़ा है 6548 किलोमीटर। ये भी आखिरी मोटरसाइकिल है द्रुक दे भला तो समझ के दसा है भाई मोटरसाइकिल तो दो है आखिरी है। वही मोटरसाइकिल की प्राइस 1,43,40 है। इंडी भी 1,43,44 के दे बड़ा VIP आउट क्लास मोटरसाइकिल है। एक वो भी ए भी ये सारे अपने के रह गए लेकिन इनका सब तजर्बा थे खड़े बहुत चंगा मोटरसाइकिल है। वो आया खड़ा उसको वैसा कल चलाए लेकिन ये भी बड़ा ज़बरदस्त मोटरसाइकिल है। थोड़ा कमेंट बॉक्स से दिखाए तो सह सब कहीं जाए फिर आपको एंड कराया पाए सब बोला कमेंट से दसाने तो सारे ब्लॉग को शेयर करो सब्सक्राइब करो लाइक करो सपोर्ट करो। अल्लाह।